उर्दू टीचर के मज्जत सामीन अस्सलाम वालेकुम हजरत लाल शहबाज कलंदर सरकार तशरीफ ले जा रहे थे एक रीझ को नचाने वाला नजर आया पूछा तुम कौन हो तो बोला कलंदर उस दौर में रीझ नचाने वाले को भी कलंदर कहते थे आप बेख्तियार मुस्कुरा दिए ये बात उस रीझ वाले को पसंद नहीं आई कहने लगा आप कौन है फरमाया मैं भी कलंदर हूँ कहने लगा आप कैसे कलंदर हैं? न आपके पास रीच है न डुगडुगी तो तमाशा कैसे दिखाएंगे फरमाया पहले तुम दिखाओ फिर मैं दिखाता हूँ रीच वाले ने डुगडुगी बजाई और रीच खड़ा होकर नाचने लगा उसने कहा अब आपकी बारी हजरत लाल शहबाज कलंदर दो दरख्तों की टहनियों पर खड़े हो गए और फरमाया नीचे से गुजर जाओ मगर याद रखना आगे जाना वापस कभी मत आना जैसे ही वो नीचे से गुजरा माहौल ही बदल गया न वो सूरज की गर्मी न गिर गुबार जहाँ तक नजर देखे खूबसूरत पहाड़ सब्जा न मौसम गर्म न ठंडा अभी इसी सोच में था कि देखा सिपाहियों का एक अजीम लश्कर जो घोड़ों पर सवार था तेजी से उसकी तरफ बढ़ रहा था वो घबरा गया कि आज तो जान गई पास पहुँच लश्कर रुका और सिपा आगे बढ़ा इससे पहले कि वो कुछ कहता सिपा सलार बोला बादशाह सलामत आप कहाँ गायब हो गए थे आपकी सल्तनत आपका मंतजर है और मलका आलिया का रो रो कर बुरा हाल हो गया है अब वो हैरानों परेशान शाही घोड़े पर सवार होकर साथ चल दिया जब महल पहुंचा तो अजीम शान अमारत देकर हैरान रह गया अंदर दाखिल हुआ तो खूबसूरत मलका गिला शिकवा करती हुई उससे लिपट गई कहाँ रह गए थे आप सब भूल कर निहा धोके शाही पोशाक पहन कर तख्त पर बैठ गया सालों गुजर गए बच्चे हुए फिर शहजादे बड़े हो गए बुढ़ापा आ गया जिसम से जहाँ मुंह से जायका चला गया एक दिन अपनी सल्तनत में दरिया के किनारे बैठे ख्याल आया कि आखिर हुआ क्या था इसी जस्तुजू में वही पहुंचा जहां पर लश्कर था तो देखा वो दरख्त अब भी मौजूद है सोचा चलो देखते हैं और दरख्त के बीच से गुजरा माहौल बदल गया वही वक्त वही मकाम सामने उसका रीच और डगडगी पड़ी थी वही गर्मी वही गिरदुबार पीछे देखा तो हजरत लाल शहबाज कलंदर सरकार खड़े थे उसकी हालत गैर हो गई बोला जनाब मेरी सल्तनत मेरी मलका मेरे शहजादे तो आपने फरमाया सब तमाशा था क्या कहूँ जिंदगी के बारे में एक तमाशा था उम्र भर देखा Oh